हम लास्ट फ्लोर तक पहुंच ही गए। तो क्या सब लोग तैयार हो? मैं तो हमेशा तैयार रहता हूँ। चलो चलो। तो फिर चलते हैं। अब ये क्या चीज है? ये बेहेमोथ है। तो ये है आखिरी फ्लोर का बॉस। क्या डायरेक्टली बॉस से लड़ना है? मुझे हमारे स्टैट्स को बढ़ाने का मौका ही नहीं मिला। क्या फर्क पड़ता है, चलो काम पूरा करें। चलो इसे हराते हैं। पहले बार वाला जीतेगा। चलो। सुनो तो, जरा भी सब्र नहीं है। डोरा-चान, सुई, पीट दिया रे। तुम दोनों ठीक हो? सुई को तो उड़ा ही दिया। हमने तो उसे हाथ तक नहीं लगाया। सुई के प्यू-प्यू ने भी काम नहीं किया। बेहेमोथ ऐसा मॉन्स्टर है जिस पर फिजिकल अटैक और मैजिकल अटैक का कोई असर नहीं होता। क्या कहा? लेकिन ऐसा नहीं है कि उन्हें हराया नहीं जा सकता। ऐसा शक्तिशाली वार करो जो इसके डिफेंस को तोड़ सके। बस पूरी ताकत के साथ हमला करो। चलो ठीक है। ये तो टस से मस नहीं हो रहा यार। धीरे धीरे हर बार का असर दिखने लगेगा। डोरा, सुई, तुम्हारा जादू सही निशाने पर लगाओ। हमला रुकना नहीं चाहिए। ठीक है। काम कर गया। हमने कर दिया। वाह, इसी तरह हमला जारी रखते हैं। फेल। काफी अच्छा अटैक था। जिस हिस्से पर एसिड है वहाँ पर हमले का ज्यादा असर हुआ है। सुई, इसे बहुत सारे एसिड से पूरा ढक दो। ठीक है। ये ले, और ये ले। सुई, डोरा, पीछे हट जाओ। ये इसे खत्म कर देगा। हमने